Lecture number 5, States of Matter. So, in today's lecture, what will we study? We'll study about the various gas laws. Okay, chalo. Start karte hain introduction se ki, what are gas laws exactly? Aur ye aaye kahan se hain? Theek hai, chalo. So, see here. Wait a minute, we'll start again. Once more. Ready. States of matter, lecture number 5. In today's lecture, we'll study about all the gas laws. Okay, so let us start with our lecture now. See. Yahan par, what are we exactly going to see is gas laws aaye kahan se, kaise bane? What are gas laws exactly? चलो पहले ये समझते हैं व्हाट आर गैस लॉज एग्जैक्टली. दीज आर दी लॉज दैट गवर्न गैशियस स्टेट. ठीक है, प्रॉपर्टीज बताते हैं. व्हाट डू दीज गैस लॉज डू? They tell us about the relation between the measurable properties of gases. तो उससे पहले हमें समझना पड़ेगा कि measurable properties of gases क्या है. Measurable properties of gases जिन्हें obviously हम measure कर सकते हैं. What are they? चलो, pressure, volume, temperature and number of moles. For any particular gas, we can measure its pressure, its volume, its temperature and the number of moles that are present. Getting my point? So these are the measurable properties of matter, or we can say gases here. Now, gas laws kya hai? Inhi measurable properties ke beech mein kya relation hai, wo batate hai. Okay? This is what they tell us. कि pressure volume के बीच में क्या relation है, pressure temperature के बीच में क्या relation है, yes, number of moles, yes, और किसी और quantity measurable property के बीच में क्या relation है, like that. Getting? चलो, so let us check out gas laws are the relationship between measurable properties of gases. What are they? Pressure, volume, temperature and mass. Yes. Now they are important because relations between these variables describe the state of the gas. ठीक है, clear है इतना? अब interdependence of these variables leads to the formulation of gas laws. ठीक है, clear है इतना? What are these laws? Boyle's law, Charles law, Gay-Lussac's law and Avogadro's law. Clear? Boyle's law क्या define करता है? It tells us about the relationship between pressure and volume. Pressure भी measurable property है, volume भी measurable property है. Yes, तो इनके बीच में क्या relation है? वो बताता है Boyle's law. ठीक है? Coming to Charles law क्या बताता है? Temperature volume relationship. Gay-Lussac's law tells about the pressure and temperature relationship and Avogadro tells about volume and the amount relationship, that is the number of moles. Clear? Chalo. Let us start now with the very first law, that is Boyle's law. Okay? Chalo. Boyle's law mein kya hota hai? Let us understand what is Boyle's law exactly. Very first law that govern the state of the gas. First point is relationship किसके बीच में है? Between pressure and volume. Okay? Pressure and volume. चलो अब समझते हैं, start करते हैं. मान लो we have a beaker here और इसमें हमने gas भर दी. या beaker मत लो, cylinder ले लो. ठीक है? We have taken a cylinder जिसमें we have filled the gas. ठीक है, दिस इज द गैस, दिस इज द पिस्टन दैट इज देयर इनिशियली. अभी कोई प्रेशर नहीं है,
तो क्या मैं इस सिलेंडर की कंडीशंस बोल दूं, प्रेशर एज पी वन एंड वॉल्यूम एज वी वन? यस, और प्रेशर इनिशियली एंड वॉल्यूम इनिशियली, ठीक है? नाउ सेकेंड सिलेंडर पे आते हैं. व्हाट डिड आई डू? मैंने प्रेशर इंक्रीज कर दिया पिस्टन को प्रेस करके, या मैंने यहाँ कुछ वेट्स रख दिए तो पिस्टन नीचे आ गया. अब गैसेस में तो स्पेसेस होते हैं तो वो कट डाउन हो जाते हैं एंड पिस्टन नीचे आ गया, ठीक है. नाउ व्हाट हैपेंड कि प्रेशर बढ़ाया है, प्रेशर क्या किया है, इंक्रीज किया है, तो वॉल्यूम देखो कम हो गई ना. वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय गैस मॉलिक्यूल्स इज लेस, प्रेशर बढ़ाने पर वॉल्यूम कम हो गई. यस yes? तो ये हो गई प्रेशर की फाइनल कंडीशन एंड ये हो गई वॉल्यूम की फाइनल कंडीशन. फाइनल वॉल्यूम, फाइनल प्रेशर, दो कंडीशंस हैं हमारे पास, ठीक है. ये चीज ऑब्जर्वेबल है, ये चीज ऑब्जर्व करने लायक है कि जैसे ही हमने प्रेशर बढ़ाया स्टूडेंट्स, तो व्हाट हैपेंड, वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर और वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय द गैस डिक्रीज्ड. तो कैन आई राइट कि प्रेशर एंड वॉल्यूम के बीच में इनवर्स रिलेशन है? इनवर्स रिलेशन क्या होता है कि अगर एक पैरामीटर हम बढ़ा रहे हैं दूसरा पैरामीटर ऑटोमेटिकली कम होगा. दिस इज व्हाट इज मेंट बाय इनवर्स रिलेशन. यस, यहां से हमने देखा प्रेशर बढ़ाने पर वॉल्यूम कम हुई. अगर प्रेशर बढ़ाने पर वॉल्यूम बढ़ती तो उसको हम क्या बोलते, फिर डायरेक्ट रिलेशन. यस, लेकिन सिंस प्रेशर बढ़ाने पर वॉल्यूम कम हो रही है एंड प्रेशर कम करने पर वॉल्यूम बढ़ रही है, तो इनवर्स रिलेशन ही तो हुआ है ना. So this is the relation between pressure and volume, that is the measurable properties of gas. And this is what is Boyle's law, ki pressure is inversely proportional to the volume. One important factor is we are keeping the number of moles of gas and temperature constant. नंबर ऑफ मोल्स ऑफ गैस एंड द टेम्परेचर इज केप्ट कॉन्स्टेंट, ठीक है. ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि जितने नंबर ऑफ मोल्स यहाँ थे हमने कोई एडिशन नहीं किया, कोई सब्ट्रैक्शन नहीं किया, गैस के अमाउंट में उतने ही नंबर ऑफ मोल्स थे, उतने ही नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पर भी हैं. बस क्या हुआ है कि प्रेशर बढ़ाया है, गैस स्पेस और जितने भी स्पेसेस होते हैं वो कट डाउन हो गए बिकॉज ऑफ इंक्रीजिंग द प्रेशर, मॉलिक्यूल्स पास पास आ गए, ठीक है. गेटिंग माई पॉइंट? सो नंबर ऑफ मोल्स ऑफ गैस एंड टेम्परेचर इज केप्ट कॉन्स्टेंट. उसके बाद ये रिलेशन निकल के आता है कि प्रेशर इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, ठीक है. ओके, अच्छा एक इंपॉर्टेंट चीज और देख लो कि ये जितने भी हम लॉस पढ़ने वाले हैं ना, जितने भी लॉस पढ़ने वाले हैं, इसमें प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर एंड नंबर ऑफ मोल्स के बीच में आपस में रिलेशन है. मान लो प्रेशर एंड वॉल्यूम, अगर हम इन दोनों का रिलेशन पढ़ रहे हैं तो क्या कांस्टेंट हो जाएगा, टेम्परेचर एंड नंबर ऑफ मोल्स. अगर प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, नंबर ऑफ मोल्स, यस, अगर प्रेशर एंड टेम्परेचर के बीच में रिलेशन पढ़ रहे हैं तो क्या कांस्टेंट हो जाएगा, वॉल्यूम एंड नंबर ऑफ मोल्स. ओके, अगर वॉल्यूम नंबर ऑफ मोल्स के बीच में रिलेशन पढ़ रहे हैं तो प्रेशर एंड टेम्परेचर कॉन्स्टेंट हो जाएगा. मतलब जिन भी दो क्वांटिटीज के बीच में हम रिलेशन पढ़ रहे हैं तो दो रिमेनिंग क्वांटिटीज जो हैं वो कॉन्स्टेंट हो जाएंगी, ठीक है. चलो कमिंग बैक टू बॉयल्स लॉ. सी, इट वॉज गिवन बाय रॉबर्ट बॉयल, साइंटिस्ट. क्या बोला है, बाय डेफिनेशन एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर द प्रेशर ऑफ अ फिक्स्ड अमाउंट, फिक्स्ड अमाउंट मतलब नंबर ऑफ मोल्स इज कॉन्स्टेंट, नंबर ऑफ मोल्स एंड ऑफ गैस वेरीज इनवर्सली विद द वॉल्यूम, प्रेशर इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द वॉल्यूम, दिस इज नोन एज बॉयल्स लॉ. ओके, ठीक है. अब प्रेशर इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम, यहां तक आ गया. अब ये इनवर्स, ये जो कॉन्स्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी है ना, इसको अगर हमें हटाना है तो व्हाट डू वी डू, ये जो सिंबल ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी है इसको हटाना है एंड इक्वल टू के टर्म्स में लिखना है, तो वी ब्रिंग अ कांस्टेंट, ठीक है. तो मान लो यहां पर के कांस्टेंट है तो क्या हो जाएगा, के इनटू 1 बाय वी, ठीक है. दिस इज अनदर फॉर्म ऑफ बॉयल्स लॉ. गेटिंग? नाउ द वैल्यू ऑफ कांस्टेंट के, के 1, ठीक है, के 1 कह लो या के कह लो, जस्ट सेम थिंग, डिपेंड्स अपॉन द अमाउंट ऑफ द गैस, टेम्परेचर ऑफ द गैस. अब ये किस पे डिपेंड करता है, अमाउंट और टेम्परेचर पे.
एंड द यूनिट्स इन विच पी एंड वी आर एक्सप्रेस्ड. ठीक है, चलो लेट अस मूव ऑन नाउ. ऑन रीअरेंजिंग द इक्वेशन वी ऑब्टेन, अच्छा पी इज इक्वल टू के इंटू वन बाय वी, इतना पढ़ा था. ये क्या है, एक कॉन्स्टेंट है हमारा, दिस इज अ कॉन्स्टेंट. नाउ bringing v on the left side we get pv is equal to k which is a constant. So can I say ki pv is equal to constant in terms of Boyle's law? Pv is equal to constant. Theek hai, can I say this? Now when I have said that pv is equal to constant, so I can write this as v1 is equal to P1 V1 is equal to constant. ठीक है, if I'm talking in terms of P2 V2 भी फिर constant होगा, P3 V3 भी फिर constant होगा. Yes, तो can I write P1 V1 is equal to P2 V2 is equal to P3 V3 like that. ठीक है, so this is another form that if fixed amount of gas at constant temperature, conditions क्या है, amount fixed है मतलब number of moles and temperature constant है, occupying volume V1 and pressure P1 undergoes expansion so that volume becomes V2 and P2, then as per Boyle's law we can write P1 V1 is equal to P2 V2. ठीक है, P1 V1 is equal to P2 V2. Getting my point? Or एक और चीज, यहां प्रेशर टर्म्स एक तरफ ले आओ, वॉल्यूम टर्म्स एक तरफ ले आओ, तो क्या मिलेगा, P1 अपॉन P2 इज इक्वल टू V2 अपॉन V1. मतलब देखो ना, P1 इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम V1 एंड यहां P2 इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम V2, इनवर्स रिलेशन है. ठीक है, चलो आई होप क्लियर है इतना सबको. लेट अस मूव ऑन टू द ग्राफ सेक्शन. सी, अच्छा each curve corresponds to different constant temperature. देखो pressure and volume के बीच में हम graph बनाएंगे Boyle's law में. Yes, क्योंकि इन्हीं के बीच में relation निकाला है, है ना? This is what we have done. तो since हम temperature constant रख रहे हैं, condition क्या है, temperature and number of moles constant ना, तो temperature constant रख रहे हैं, तो what is happening? This is termed as isotherm. मतलब अगर temperature constant रख कर अगर हम कोई graph बना रहे हैं, तो what is that graph called as an isotherm. Isotherm मतलब isotherm word is used for constant temperature condition. अगर pressure constant है तो isobaric बोलेंगे, volume constant है तो isochoric बोलेंगे. ठीक है, so what is this an isotherm? चलो graph देखते हैं. Each curve corresponds to different constant temperature and is known as isotherm या फिर constant temperature plot. मतलब कि हमने temperature को constant रख करके plot बनाया है. अब एक चीज ध्यान रखना, कोई भी अगर मान लो quantity A है and quantity B है, ये directly proportional है ना एक दूसरे के. If quantity A and B are directly proportional to each other, तो इनका graph straight line बनेगा. अगर A and B के बीच में आप graph बनाएंगे तो straight line बनेगा. ठीक है, क्योंकि अगर ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, ये बढ़ेगा फिर से तो ये भी बढ़ेगा, लाइक दैट. इनवर्स रिलेशन में ऐसा नहीं होता. इनवर्स रिलेशन में क्या होता है, अगर कोई क्वांटिटी बी है एंड क्वांटिटी ए है, इनके बीच में इनवर्स रिलेशन है. ठीक है, वेट, इनवर्स रिलेशन है तो व्हाट डू वी गेट, अ हाइपरबोला. व्हाट डू वी गेट, अ हाइपरबोला विच इज लाइक दिस. ठीक है, तो अब देख लो प्रेशर एंड वॉल्यूम के बीच में क्या रिलेशन है, इनवर्स रिलेशन है. तो प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम अगर हम ग्राफ बनाते हैं तो व्हाट डू वी गेट, वी गेट अ हाइपरबोला. व्हाट इज दिस, हाइपरबोला. सेकेंड चीज इंपॉर्टेंट कि इस ग्राफ को हम क्या बोलते हैं, आइसोथर्म. क्यों, क्योंकि बॉयल्स लॉ में कंडीशन क्या है, टेम्परेचर कॉन्स्टेंट रखा है. ठीक है, चलो लेट अस मूव ऑन. सो पीवी कर्व्स ऑब्टेन्ड एट कांस्टेंट टेम्परेचर आर आइसोथर्म. पीवी कर्व्स हैं ये, पीवी कर्व्स. ठीक है,
higher curves correspond to higher temperature, gases become dense at higher temperature, volume of gas doubles if pressure is halved. Obviously, agar aap pressure half karoge, to volume to double honi hi hai. Getting my point? Chalo, let us move on now. Graph between P and 1 by V. Pressure and volume. अब यहां पर देखो क्या किया है, प्रेशर और 1 बाय वी, प्रेशर एंड वॉल्यूम के बीच में नहीं बनाया, प्रेशर एंड 1 बाय वी के बीच में बनाया है, क्योंकि प्रेशर एंड वॉल्यूम का रिलेशन क्या था, प्रेशर एंड वॉल्यूम का इनवर्स रिलेशन था, तो प्रेशर और 1 बाय वॉल्यूम का क्या रिलेशन हो जाएगा, डायरेक्ट रिलेशन हो जाएगा, देयरफॉर वी गेट अ स्ट्रेट लाइन ग्राफ. यस, इट इज अ स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू ओरिजिन. However, at high pressures, gases deviate from the Boyle's law, and under such conditions, a straight line is not obtained. Gases are highly compressible because when a given mass of gas is compressed, the same number of molecules occupy a smaller space. यही मैं समझा रही थी आपको कि space जो है cut down हो जाता है. This means that gases become dense at high pressure. अब बहुत ज़्यादा pressure apply करेंगे तो उनका concentration बढ़ेगा. मतलब कि number of moles present per unit volume of the gas बढ़ेगा. ठीक है, तो दिस इज व्हाट इज बीइंग सेड. एंड एट कांस्टेंट टेम्परेचर प्रेशर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डेंसिटी ऑफ द फिक्स्ड मास ऑफ गैस. ये देखेंगे अभी, ठीक है, वी विल चेक दिस आउट. एट कांस्टेंट टेम्परेचर प्रेशर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डेंसिटी ऑफ फिक्स्ड मास ऑफ गैस. चलो इसको यहीं देख लो, इसमें क्या बोला है. देखो, जब हम आइडियल गैस इक्वेशन पढ़ेंगे ना, जो कि पीवी इज इक्वल टू एनआरटी होता है, ठीक है, एनआरटी क्या होता है, नंबर ऑफ मोल्स क्या होता है, गिवन मास अपॉन मॉलिक्यूलर मास. तो पीवी इज इक्वल टू गिवन मास कितना है, स्मॉल m, मॉलिक्यूलर मास कैपिटल m, आर टी. ठीक है, हाँ, अगर मैं वॉल्यूम को इस तरफ लाती हूँ तो व्हाट विल आई गेट, m बाय v इनटू आई मीन कैपिटल m एंड आर टी, दिस इज व्हाट गेट. सो दिस इज मास पर यूनिट वॉल्यूम इज व्हाट इज टर्म्ड एज डेंसिटी, एंड प्रेशर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डेंसिटी. मतलब कि अगर ये गैस सिलेंडर है, इसमें प्रेशर हम बढ़ाने वाले हैं. पहले इनिशियली प्रेशर ये था तो गैस मॉलिक्यूल्स दूर दूर थे, अब बढ़ा दिया प्रेशर तो गैस मॉलिक्यूल्स बहुत ज्यादा पास पास आ गए. तो प्रेशर बढ़ाने पर क्या हुआ, डेंसिटी बढ़ गई. ठीक है, सिर्फ इतनी सी बात की है. चलो, लेट अस मूव ऑन नाउ. एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर प्रेशर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डेंसिटी ऑफ फिक्स्ड मास ऑफ गैस. वही बताया, पीवी इज इक्वल टू एनआरटी. ठीक है, ये गैस आइडियल गैस इक्वेशन होता है जिसको हम आगे देखने वाले हैं. और दूसरी चीज ये कि वॉल्यूम को आप इस तरफ ले जाएंगे तो व्हाट विल आई गेट, प्रेशर इज इक्वल टू एन बाय वी आर टी. दिस एन बाय वी आर टी इज द कॉन्सेंट्रेशन टर्म. लेकिन डेंसिटी के रिलेशन में बात करनी है तो नंबर ऑफ मोल्स को हम कैसे लिख सकते हैं, गिवन मास अपॉन मॉलिक्यूलर मास, गिवन मास स्मॉल एम से मॉलिक्यूलर मास कैपिटल एम से, एंड वी तो है ही नीचे, एंड आर टी. यस, तो प्रेशर इज इक्वल टू दिस फैक्टर. नाउ एम बाय वी ही क्या होता है, डेंसिटी, मास पर यूनिट वॉल्यूम इज डेंसिटी. तो वी गेट डी आर टी अपॉन एम, दिस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्रेशर. मतलब अगर डेंसिटी भी ऊपर है, प्रेशर भी ऊपर है, तो डायरेक्ट रिलेशन है, डेंसिटी नीचे होती है. अब जैसे प्रेशर एंड इनका इनवर्स रिलेशन है. ठीक है, चलो, आई होप क्लियर है स्टूडेंट्स. ओके, सो नाउ वी हैव अ प्रॉब्लम रिलेटेड टू बॉयल्स लॉ. लेट अस सॉल्व दिस. सी, a balloon is filled with hydrogen at room temperature. Okay, at room temperature it will burst if pressure exceeds 0.2 bar. To pressure kitna de diya hai, 0.2 bar. Okay, now if at 1 bar pressure gas occupies itni volume, itne pressure pe itni volume, theek hai, to agar main pressure a bol rahi hu, that is equal to 1 bar and वॉल्यूम ए, इससे रिलेटेड वॉल्यूम ए कितनी है, 2.27 लीटर्स. ठीक है, तो अप टू व्हाट वॉल्यूम कैन द बलून बी एक्सपैंडेड, उसके लिए हमें प्रेशर का एक और वैल्यू दिया हुआ है ऑलरेडी, प्रेशर एक्सीड्स 0.2 बार, प्रेशर बी इज इक्वल टू 0.2 बार. ठीक है, तो अब इसमें हमें वॉल्यूम फाइंड करनी है, तो व्हाट विल वी यूज फॉर्मूला, P1V1 इज इक्वल टू P2V2. अब ये PAVA लिख लो, चाहे P1V1 P2V2 लिख लो, बात एक ही है. यस, तो अकॉर्डिंग टू बॉयल्स लॉ P1V1 इज इक्वल टू P2V2. ये सारी जितने भी डाटा गिवन है आप इसमें पुट करेंगे तो व्हाट विल यू गेट, द आंसर इज 11.35 लीटर्स. यस, दैट इज द वॉल्यूम, दैट इज, तो वी विल गेट
the volume V2. That is what I was saying, ki P2 in liters, how is that possible? That was just a printing mistake, okay? So, we get the volume V2. So, since balloon burst at 0.2 bar per balloon burst karta hai, volume of balloon should be less than 11.35 liters. Kyunki ye volume corresponding to 0.2 bar pressure hai. Aur 0.2 bar pressure pe balloon burst kar jata hai. It will burst if pressure exceeds 0.2 bar. Yes, so isse kami volume honi chahiye. Up to what volume can the balloon be expanded? Kis volume tak hum balloon ko expand kar sakte hai? Less than this volume. Theek hai? Clear itna? Okay. Okay students, so that's all for today's lecture and we'll continue with we'll start with Charles' law in our next lecture. That's all for today, so have a great day. Thank you.